Subscribe to Oxtrix Technologies channel and press this bell icon to get notification. ओके फ्रेंड्स, लेट्स नाउ स्टार्ट इट। मैं जस्ट इसके ऊपर जैसे सोल्डरिंग का तरीका होता है गाइस, इसके ऊपर मैं कंपोनेंट्स को प्लेस करता जाऊंगा और उनको मैं साथ साथ सोल्डर भी करता जाऊंगा। गाइस, आई एम स्टार्टिंग फ्रॉम दी 22 किलो ओम रजिस्टर्स। तो गाइस, इसके अंदर टोटल जो हमारे पास 22 किलो ओम के रजिस्टर हैं वो हैं टोटल 8 से 9। तो गाइस, जहाँ जहाँ पे 22 के लिखा हुआ है बोर्ड के ऊपर, मैं वहाँ वहाँ पे 22 किलो ओम के जो रजिस्टर्स हैं उनको प्लेस करता जा रहा हूँ गाइस। और गाइस, इसको आपकी जो बोर्ड है मैक्सिमम आप इसको 30 मिनट्स के अंदर अंदर, आधे घंटे के अंदर अंदर आप इसको बना सकते हैं। वंस यू हैव दिस बोर्ड इन योर हैंड, आप इसको विद इन 30 मिनट्स यू कैन बिल्ड दिस ग्रेट एम्पलीफायर प्रोजेक्ट। और गाइस, इस चीज़ की गारंटी है, मैं आपको चेक भी करवाऊंगा इसका साउंड, इसकी जो बेस है, इसकी जो इसमें जो फ़िल्टर यूज़ हुआ है गाइस, वो काफ़ी अच्छी बेस प्रोड्यूस करता है। और ये एम्पलीफायर आपको बहुत ज़्यादा मज़ा देने वाला है गाइस। इसमें कोई भी इस तरह की चीज़ नहीं है कि जो हमें जिसमें डाउट हो कि ये चीज़ ठीक नहीं है, जैसे आमतौर पे सर्किट्स के अंदर होता है। गाइस, ये जो आप मेरे हाथ में चीज़ है, इसके अंदर मैं कुछ भी चेंज नहीं करूँगा। ये ऑलरेडी जिस तरह की है ये बिल्कुल ठीक है और इसमें किसी भी तरह की चेंज की ज़रूरत नहीं है गाइस। तो गाइस, मैंने रजिस्टर्स को प्लेस कर दिया। अब मैं बोर्ड को पलटा के इनको क्विकली सोल्डर कर दूँगा। जितने भी 22 किलो ओम के रजिस्टर्स हैं वो सब सोल्डर हो चुके हैं गाइस, प्लेस हो चुके हैं, सॉरी, सोल्डर मैं इनको भी करना लगा हूँ। सोल्डर देम क्विकली। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जितने भी रजिस्टर्स हैं इस सर्किट के अंदर वो सब यहाँ पे सोल्डर हो चुके हैं गाइस। इसके अलावा इंक्लूडिंग दीज डायोड्स, आप ये जो डायोड्स हैं पावर सप्लाई के, ये भी देख सकते हैं, इनको भी सोल्डर कर दिया। तो गाइस, अब इसके अलावा हमारे पास कोई भी रजिस्टर नहीं बचा, कोई भी डायोड नहीं बचा इस किट के ऊपर सोल्डर करने के लिए। जो इवन जो हमने एलईडी है उसको भी यहाँ पे हमने सोल्डर कर दिया। तो गाइस, नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट स्टेप। और नेक्स्ट स्टेप के अंदर गाइस जितने भी ये कैपेसिटर्स हैं इन सबको हमने सोल्डर करना है। गाइस, आपने देखा होगा, आपको पता चल गया होगा ये कितना ईजी है। सब कुछ ऊपर लिखा हुआ है बोर्ड के। गाइस, जस्ट आपने जहाँ पे जो कंपोनेंट का पार्ट आईडी लिखा हुआ है उस कंपोनेंट को पकड़ के आपने वहाँ पे उसको सोल्डर कर देना है। तो गाइस, चलें नेक्स्ट स्टेप की तरफ।
हमारे पास जितने भी कैपेसिटर्स हैं, जितने भी रजिस्टर्स हैं, वो सब सोल्डर हो चुके हैं। इवन हमने डायोड को भी सोल्डर कर दिया है, सप्लाई कैपेसिटर्स को भी सोल्डर कर दिया है। तो गाइस अभी हमारे पास जो चीज़ें बची हैं सोल्डर करने के लिए, वो ये 4 सेमीकंडक्टर्स हैं, विच इज़ द 2030A इंटीग्रेटेड सर्किट। इसके अलावा गाइस हमारे पास ये रेगुलेटर्स रह गए हैं और ये जो कनेक्टर्स हैं सिर्फ ये रह गए हैं गाइस। तो हम इनको क्विकली सोल्डर करते हैं। तो गाइस उसके बाद कुछ चीज़ें हैं जो हमने इस सर्किट के साथ करनी है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको समझाना। तो गाइस हम इनको सोल्डर करने के बाद उस तरफ आते हैं अभी। गाइस आप देख सकते हैं जितनी भी नेसेसरी चीज़ें थीं, जितने भी कंपोनेंट्स थे, इंक्लूडिंग दीज ब्लू कनेक्टर्स, ये सब कुछ जो है कनेक्ट हो चुका है, सोल्डर हो चुका है बोर्ड के ऊपर। गाइस अब द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो हम करने लगे हैं वो कुछ कनेक्शंस हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं करने। गाइस सबसे पहले आपने ये कनेक्शन करना है कि आपने जहाँ पे आपके ये रेगुलेटर्स आप देख सकते हैं, ये जो 2 रेगुलेटर्स लगे हुए हैं गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ये वाला पॉइंट है जहाँ पे मेरा आप स्क्रू ड्राइवर का इस वक्त टिप देख सकते हैं गाइस। एक ये पॉइंट है और दूसरा ये पॉइंट है गाइस। इधर से आपने इन दोनों पॉइंट्स को आपस में मिलाना है। बहुत केयरफुली आपने ये काम करना है गाइस, और आपने कहीं पे भी कुछ भी नहीं करना। आपने जस्ट इन 2 पॉइंट्स को, ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये एक ये पॉइंट है और दूसरा ये पॉइंट है, इसको आपने गाइस आपस में मिलाना है। क्योंकि जब तक आप इसको नहीं मिलाएंगे, ये जो 7812 रेगुलेटर है ये ऑन नहीं होगा और हमारा जो फ़िल्टर का सर्किट है वो टर्न ऑन नहीं होगा। तो गाइस आपने कोई भी वायर पकड़ के इधर से उसको कनेक्ट कर देना है और इन दोनों पॉइंट्स को आपस में आपने शॉर्ट कर देना है गाइस। आपके सामने मैं करूँगा, आपने जस्ट बिल्कुल उसी तरह से ही करना है इसको। इसके लिए गाइस आप इस तरह का एक आपके पास वायर का पीस होना चाहिए, और यहाँ पे लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, तो गैस इट डजेंट मैटर। मैं इसको जस्ट बोर्ड की जो पिछली साइड है वहाँ पे मैं इस तरह से जो है इन दोनों कनेक्शंस को आपस में शॉर्ट कर दूंगा। तो गैस ये हमारा जो कनेक्शन है कंप्लीट हो चुका है। और इसके पहला जो हमारा इम्पोर्टेंट चीज़ थी, इम्पोर्टेंट जो हमारा एक काम था इस सर्किट के अंदर, वो हम कर चुके हैं। और हमने इस तरह से यहाँ पे इस वाली वायर को इंसर्ट करके हमने इस कनेक्शन को पूरा कर दिया है। तो गाइस अब एक और चीज़ है जो कि आपको करनी बहुत ज़रूरी है, जिसके बगैर आपका जो ये सर्किट है ये वर्क नहीं करेगा। है बहुत सिंपल। गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे कैपेसिटर्स के बीच में, आप यहाँ पे अगर आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं जहाँ पे मेरे ये स्क्रू ड्राइवर की टिप है गाइस, यहाँ पे 3 रिटर्न है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पॉइंट के ऊपर 3 लिखा हुआ है। गाइस इस 3 का मतलब ये है कि ये वाला जो पॉइंट है ये हमारे जो TDA 2030 इंटीग्रेटेड सर्किट्स हैं उनकी जो 3rd पिन है उसके साथ हमने इसको शॉर्ट करना है। गाइस आप देख सकते हैं पहले यहाँ पे 3 लिखा हुआ है, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे भी 3 लिखा हुआ है जहाँ पे मेरे स्क्रू ड्राइवर की टिप है। इसके अलावा गाइस इसकी जो 3rd पिन है हमारे सेकेंड वाले TDA 2030 इंटीग्रेटेड सर्किट की, यहाँ पे भी 3 लिखा हुआ है। तो गाइस इस तरह से हमारे जो नेक्स्ट 2 रह गए हैं सर्किट इंटीग्रेटेड सर्किट्स, गैस वहाँ पे भी 3 लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे और यहाँ पे। गैस आपने जस्ट ये करना है कि आपने एक वायर जो है पकड़नी है, जो कि मैं आपको अभी दिखाऊंगा करके भी। एक वायर को आपने पकड़ के गाइस सिंपली इस वाले पॉइंट से सोल्डर करना है, इस वाले पॉइंट के ऊपर। देन आपने उसको यहाँ पे मिला देना है आपस में। देन गाइस आपने इन वाले सब 3 जो यहाँ पे लिखा हुआ है, इन वाले सब जो पॉइंट्स हैं इन सब को आपस में आपने शॉर्ट कर देना गाइस।
और ये मैं आपको भी करके दिखाता हूँ ये किस तरह से आपने करना है। लेट्स डू इट। गाइस मैं ये कनेक्शंस जो हैं प्रेफर करूँगा कि मैं बोर्ड के बैक साइड के ऊपर करूँ, क्योंकि जो बोर्ड की फ्रंट साइड है वो इससे साफ़ रहेगी और बोर्ड दिखने में अच्छा लगेगा। वैसे आपकी मर्ज़ी है, आप इसको फ्रंट साइड के ऊपर से भी कर सकते हैं, आपकी कन्वीनियंट के हिसाब से, आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से। तो गाइस मैं इसको प्रेफर करूँगा कि मैं इसको बैक साइड के ऊपर करूँ ताकि फ्रंट साइड के ऊपर ज़्यादा मेस क्रिएट ना हो। यहाँ से सिंपली मैं इसको लोकेट करूँगा और इसको मैं कनेक्ट कर दूँगा।
फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी कनेक्शंस थे थर्ड पिन वाले वो हमने सब कर दिए हैं। और इसको चेक करने के लिए मेरे पास ये कंटिन्यूटी मीटर है, तो मैं इसको चेक भी कर लेता हूँ कि जो कनेक्शंस हैं ये शॉर्ट हुए हैं या नहीं हुए। इसको बीप के ऊपर रख के मैं इसको चेक करने लगा हूँ। गाइस लेट्स चेक इट आउट। हर आईसी की जो थर्ड पिन है उसको मैं चेक करने लगा हूँ। तो गाइस आपने देख लिया चारों जो आईसी हैं उनकी जो थर्ड पिन है वो शॉर्ट हुई भी हैं। और गाइस इस वाले पॉइंट के साथ भी मैं चेक करने लगा हूँ, जो 3 जहाँ पे लिखा हुआ था ये यहाँ से शॉर्ट हुआ है या नहीं हुआ। तो गाइस आप देख सकते हैं कि ये जो सारा हमारा नेटवर्क है ये कंप्लीट हो चुका है। और जो हमारे पॉइंट्स हैं जो जहाँ पे 3 लिखा हुआ था, जो थर्ड पिन थी इन वाले इंटीग्रेटेड सर्किट्स की, वो सब शॉर्ट हो चुकी हैं। ओके तो फ्रेंड्स जो मेन हमारे कनेक्शंस हैं वो तो हो गए हैं। मतलब जो पावर का कनेक्शन था, जो भी हमने 3 जो जहाँ पे लिखा हुआ था जिन पॉइंट्स के ऊपर, हमने उन सबको शॉर्ट करके हमने उन सबको ज्वाइन कर दिया। तो गैस अब हमारे पास है एक ये वॉल्यूम कंट्रोल पोटेंशियोमीटर, और दूसरा हमारे पास जो बेस कंट्रोल के अंदर हमने लगाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं किट के ऊपर भी लिखा हुआ है बेस कंट्रोल। गैस ये थोड़ा सा टेक्निकल है बट ये ईजी है। आप केयरफुली देखेंगे आपको समझ आ जाएगी कि ये वाले कनेक्शंस हमने किस तरह से करने हैं। गाइस सबसे पहले तो सिंपली आपने इस वॉल्यूम कंट्रोल को, जो स्टीरियो वॉल्यूम कंट्रोल है, इसको पकड़ के आपने इस जगह के ऊपर लगा देना है जो कि इसकी जगह है, और आपने यहाँ पे इसको लगा के सोल्डर कर देना है। इसको मैं क्विकली सोल्डर करता हूँ, इसके बाद मैं आपको इसके कनेक्शंस का बता दूंगा कि आपने ये किस तरह से करना है। गाइस आपने घबराना नहीं है क्योंकि ये बहुत ईजी है। अगर आप ये फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा, बट अगर आपको यूज़ टू हैं, अगर आप ये ऑडियो के प्रोजेक्ट्स करते रहते हैं तो आप बहुत आराम से ये वाले कनेक्शंस कर लेंगे। इसको गाइस मैंने सोल्डर कर दिया। अब आप जानते हैं कि हम इसको जब एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं तो साउंड जो होता है एम्पलीफायर्स के अंदर वो कम होता है, और जब हम इसको क्लॉकवाइज मूव करते हैं, जैसा कि मैं इसको अभी मूव कर रहा हूँ, तो गैस जो एम्पलीफायर्स का साउंड होता है वो इंक्रीज़ होता है। तो गैस इसका मतलब ये है कि जब हम इसको एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं, मतलब इसको हम जब लेफ़्ट साइड के ऊपर लेके जा रहे हैं, तो वो वाला जो पॉइंट होता है वो ग्राउंड होता है। मतलब कि जो हमारा वेरिएबल रजिस्टर होता है वो हमारी जो इनपुट होती है उसको ग्राउंड के पास लेके जा रहा होता है, इसलिए जो हमारा साउंड होता है वो फेड होना शुरू हो जाता है। तो गैस इसके लिए आपने क्या करना है कि बोर्ड को आपने पलटा के यहाँ पे कुछ कनेक्शंस हैं जो आपने करने हैं। आपके पास छोटे इस तरह के जो हैं वो वायर के पीसेस होने चाहिए जिनसे आपने कनेक्शन करना है। गैस जैसा आप जानते हैं कि दिस इज़ द ऑक्सिलरी इनपुट, मतलब कि यहाँ से हम इसको ऑडियो इनपुट देते हैं। तो गैस हम अगर बैक साइड इसकी करते हैं तो यहाँ पे हमें 3 कनेक्शंस नज़र आते हैं। गैस जो इसका सेंटर वाला कनेक्शन है मैं आपको बता देता हूँ। जो इसका सेंटर वाला कनेक्शन है वो ग्राउंड है, और गैस जो बाकी कनेक्शंस हैं ऊपर और नीचे वो लेफ़्ट और राइट चैनल्स के हैं। तो गैस अगर नीचे वाले की बात की जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, गैस कि ये जो कनेक्शन है ये ऑलरेडी जो है हमारा बना हुआ है। यहाँ से हमारी जो इनपुट है वो ऑलरेडी इसके अंदर एंटर हो रही है। और गैस ये जो ग्राउंड का पॉइंट है ये भी ऑलरेडी कनेक्टेड है, इसको भी कनेक्ट करने की हमें ज़रूरत नहीं है। गैस बात रही इस पॉइंट की, तो गैस जो ये वाला पॉइंट है ये अधूरा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से जो कनेक्टर की पिन है वो यहाँ तक गई हुई है और इसके आगे कोई कनेक्शन नहीं बना हुआ। तो इसके लिए गैस हमने क्या करना है कि हमने इस पॉइंट के साथ, मतलब जो सेंटर है हमारे पोटेंशियोमीटर के, जो सेंटर वाली 2 पिन्स हैं उनके साथ हमने इसको कनेक्ट नहीं करना, हमने कनेक्ट करना है साइड वाले पिन्स के साथ। मतलब जहाँ पे ऑलरेडी हमने, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि कनेक्शन हुआ हुआ है, तो गैस आपने इस पॉइंट को पकड़ के इस पॉइंट के साथ जो है आपने इसको मैच कर देना है। तो गैस देखें मैं आपके सामने करता हूँ, ये पीस ऑफ वायर आपने पकड़ना है और जस्ट आपने इसको कनेक्ट कर देना है। जैसे हमने इस पॉइंट के ऊपर, जो कि अधूरा मैंने आपको बोला था, इस पॉइंट के ऊपर मैंने इसको अटैच कर देना है।
वैसे आपने देखा सिंपली हमने क्या किया है कि हमने इस पोटेंशियोमीटर को पकड़ के इस वॉल्यूम कंट्रोल को पकड़ के सोल्डर किया। उसके बाद जो ये वाला पॉइंट अधूरा था इसको हमने इसके साथ मिला दिया, क्योंकि इसका जो एक पॉइंट था वो ऑलरेडी कनेक्टेड था, उसको हमने कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और जो इसका ये लेट से ये इसका आप देख सकते हैं यहाँ पे आर इन लिखा हुआ, मतलब जो राइट इनपुट है इसकी हमने इसके साथ अटैच नहीं थी, तो हमने इसको इस वायर के थ्रू अटैच कर दिया। तो बस इनपुट तो इसके अंदर चली गई है। अब जो इसकी आउटपुट है यानी कि इसकी जो राइट मोस्ट साइड है हमने उसके कनेक्शंस करने हैं। तो गैस वो मैं आपको बताऊंगा सब वूफर इनपुट के अंदर और स्पीकर्स इनपुट के अंदर आप किस तरह से इनको कर सकते हैं। गैस आपने बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। अगर आपके माइंड में कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप वो कमेंट्स के अंदर बिल्कुल पूछ सकते हैं, उनका आपको आंसर कर दिया जाएगा। गैस सिमिलरली अब समझने वाली बात है कि इसकी जो आउटपुट है वो हमने किस तरह से कनेक्ट करनी है। तो गैस जो आउटपुट है वो होती है हमारी जो सेंटर वाली पिन्स होती हैं, मतलब कि जो ये वाली दो पिन्स हैं इसकी, वो आउटपुट होती हैं इसकी। तो गैस लेट से ये इसकी लेफ़्ट आउटपुट है और ये इसकी राइट आउटपुट है। तो गैस जहाँ तक स्पीकर्स की बात है यानी कि लेफ़्ट और राइट चैनल्स की बात है, तो उनकी जो आउटपुट है वो आप देख सकते हैं, वो एक आउटपुट सॉरी उनकी जो इनपुट है, एक इनपुट ये है उनकी उनमें से, मतलब जो आप लेट से आप कह सकते हैं कि ये लेफ़्ट चैनल की है। और गैस जो राइट चैनल की इनपुट है वो आपको मैं यहाँ से अगर देख के बताऊँ तो गैस वो आप यहाँ से देख सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है कि एक वायर का पीस पकड़ के, जैसे मैंने पहले पकड़ा था, उसको मैंने अटैच कर देना है बिल्कुल उस तरह से जैसे पहले किया था। इसको मैं यहाँ पे इंसर्ट करूँगा। गैस आपने जस्ट जो मेरे स्टेप्स हैं उनको फॉलो करना है, आपने बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। अगर आपको समझ नहीं भी आ रही देन आपने उसके बावजूद जैसे मैं कर रहा हूँ सेम टू सेम आपने इसी तरह से ही करना है। आप इसको फॉलो करेंगे तो आपके जो कनेक्शंस हैं वो बिल्कुल ठीक तरह से हो जाएंगे। फिर भी अगर आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हैं। ओके गाइस, जो सेकंड वायर थी वो मैंने उसके ऊपर वाले पॉइंट के ऊपर यानी कि जो बीच वाले पॉइंट थे पोटेंशियोमीटर के, वहाँ से एक पॉइंट पकड़ के इस पॉइंट के ऊपर यानी कि इस पॉइंट के ऊपर मैंने सोल्डर किया और इसको मैं अब इसके साथ अटैच कर दूंगा इस पॉइंट के साथ। तो गैस ये भी सोल्डर हो चुका है। आपने देख लिया कि एक जो चैनल था उसके ऊपर कनेक्शन हमने कर दिए। अच्छा गाइस, अब इसके बाद हमारे पास जो है ऑलरेडी जो हमारे पास लेट से जो लेफ़्ट चैनल की इनपुट है वो ऑलरेडी कनेक्टेड है, तो हमें उसकी लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं ये कनेक्शन ऑलरेडी बना हुआ है। यहाँ से लिंक आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ यहाँ पे ज़ाहिर है ये वाला लिंक, और आपको बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं उसको, आपको नज़र आ रहा है। तो गैस हमने राइट चैनल के ऊपर इनपुट देनी थी, हमने राइट चैनल के ऊपर इनपुट दे दी। तो गैस अब बात रही सब वूफर की। गैस सब वूफर की जो हमारे पास यानी कि जो फ़िल्टर है, फ़िल्टर की जो इनपुट्स हैं वो आप देख सकते हैं, एक ये इनपुट है और एक ये इनपुट है। आप जैसा कि जानते हैं कि फ़िल्टर जो होता है वो लेफ़्ट और राइट इनपुट्स दोनों इनपुट्स लेता है और इनको इन्वर्ट करके एक आउटपुट बनाता है। तो गैस ये दो आप पॉइंट्स देख सकते हैं। आप बोर्ड को सबसे पहले पलटाएंगे और जहाँ पे आपने ऑक्सिलरी इनपुट का यहाँ पे जैक लगाना है वहाँ पे आप दो पॉइंट्स देख सकते हैं गाइस, एक ये पॉइंट है और एक ये पॉइंट है। ये लेफ़्ट और राइट चैनल के पॉइंट्स हैं जो कि हमारे सबवूफर फ़िल्टर के अंदर जा रहे हैं। तो गाइस सिमिलरली हमने अब क्या करना है, सिंपली हमने ये जो हमारे दो अधूरे पॉइंट्स थे, एक पॉइंट को हमने यहाँ पे लगा देना है और दूसरे पॉइंट को हमने यहाँ पे लगाना है। इट डजेंट मैटर कि आप ये वाला पॉइंट यहाँ पे लगाएं या ये वाला पॉइंट यहाँ पे लगाएं, क्योंकि ये इनपुट है तो इनपुट का कोई इशू नहीं होता, आप कोई भी पॉइंट कहीं पे भी लगा सकते हैं। तो गैस आप जस्ट मुझे फॉलो कीजिए जैसे कि मैं अभी करने वाला हूँ। लेट से मैं पहले इस पॉइंट के ऊपर लगाता हूँ अपनी वायर को। जैसे मैंने यहाँ पे इस पॉइंट के ऊपर इसको सोल्डर कर दिया, और जो नेक्स्ट इसका पॉइंट है, मतलब कि जो इसका दूसरा पॉइंट है, वो मैं लगा दूंगा या तो इस पॉइंट पे या फिर इस पॉइंट पे, इट डजेंट मैटर।
सो गाइस लेट्स से मैं इस पॉइंट के ऊपर इसको सोल्डर कर देता हूँ। ओके तो फ्रेंड्स इसको मैंने यहाँ पे सोल्डर कर दिया। और गैस अब हमारे पास ये वाला पॉइंट बचा है और ये वाला पॉइंट बचा है। गैस सिमिलरली एक वायर पकड़ के मैं इसको सोल्डर कर दूंगा। तो गैस ये हमारे वॉल्यूम कंट्रोल के जो कनेक्शंस थे वो सब हो चुके हैं। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है अभी तक तो आप पूछ सकते हैं कमेंट्स के अंदर, या आप वीडियो को बार बार पीछे करके देख सकते हैं, बार बार इसको रिवाइंड करके देख सकते हैं कि मैंने ये कनेक्शंस किस तरह से किए हैं। क्योंकि ये बहुत ही आराम से और बहुत ही मतलब एहतियात के साथ मैंने कनेक्शंस किए हैं ताकि आपको समझ आ जाए कि मैंने किस तरह से किया है। तो गैज़ अब बात रही हमारे इस पोटेंशियोमीटर की। तो गैज़ ये हमने यूज़ करना है सब वूफर की बेस को कंट्रोल करने के लिए। आप देख सकते हैं सर्किट के ऊपर, आप जब डाउनलोड करेंगे तब भी आपको नज़र आएगा यहाँ पे लिखा हुआ बेस कंट्रोल। तो गैज़ इसका मतलब ये है कि आप जो ये वाला लिंक देख रहे हैं यहाँ से, जो ये जो जैक लगाया हुआ है ऑपरेशनल एम्पलीफायर का, इसका जो ये वाला पॉइंट है इट मीन्स जहाँ पे मेरा स्क्रू ड्राइवर की टिप है। गाइस इसका ये मतलब है कि ये आउटपुट है हमारे लो पास फिल्टर की, और जो बिल्कुल उसके साथ वाला पॉइंट है एडजेसेंट टू दैट पॉइंट, गाइस ये वाला जो पॉइंट है ये इनपुट है हमारे इस वाले BTL सर्किट की, मतलब जो ब्रिज सर्किट है हमारा, जो कि सपोर्ट करेगा इस लो पास फिल्टर की आउटपुट को। गाइस अगर आप ये नहीं लगाना चाहते हैं तो आप सिंपली इन वाले दोनों पॉइंट्स को शॉर्ट भी कर सकते हैं गाइस, बट जो बेस होती है वो कभी कभी आपको उसकी ज़रूरत नहीं होती। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि आपने ये वाला जो पोटेंशियोमीटर है ये बहुत ज़रूरी है लगाना, क्योंकि बेस कभी कभी बहुत ज़्यादा लगती है। क्योंकि इसमें जो बेस होगी आप एक्सपीरियंस करेंगे, इसकी बेस अच्छी खासी बेस होती है। तो जो लो साउंड के अंदर अक्सर जो लेफ़्ट और राइट चैनल की आउटपुट्स होती हैं उनको डोमिनेट कर देती है। तो कैसे आपने ये वाला जो पोटेंशियोमीटर है इसलिए आपने यहाँ पे लगाना है ताकि आप इसकी बेस को कंट्रोल कर सकें। तो गैस सबसे पहले जो पोटेंशियोमीटर का लगाने का तरीका ये है कि 3 वायर्स मैं यहाँ पे आपके सामने अभी कनेक्शंस करूँगा। 3 वायर्स मैं यहाँ पे लगाऊंगा और जो 2 वायर्स होंगी वो यहाँ पे लग जाएंगी, और तीसरी जो वायर होगी मतलब जो हमारी लेफ़्ट मोस्ट वायर होगी वो हमारी ग्राउंड के साथ लग जाएगी। तो गैस चलिए स्टार्ट करते हैं। गैस अब आपने जस्ट मुझे फॉलो करना है पहले की तरह, जैसे मैंने स्टेप्स किए थे बहुत ही ईजी तरीके से मैं आपको समझाने लगा हूँ। गैस सबसे पहले आपके पास ये 3 जो हैं होने चाहिए वायर के पीसीज, और ये जो वायर के पीसीज हैं, ये जो मैंने रेजिस्टेंसेस और कैपेसिटर्स लगाए थे उन्हीं में से ही मैंने ये लिए हैं, जो कि आप देख सकते हैं। इन्हीं वाले वायर के पीसीज में से मैंने ये 3 जो वायर्स थे जो थोड़े से थिक पीसीज थे वो मैंने यहाँ से लेके, और गैस मैं क्या करूँगा कि इन 2 पॉइंट्स के ऊपर जो कि मैंने आपको पहले बताया था, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। आई होप गैस आपको क्लियरली नज़र आ रहा होगा। जहाँ पे बेस कंट्रोल लिखा हुआ है यहाँ पे हमारे पास 2 पॉइंट्स हैं। एक ये वाला पॉइंट है जहाँ पे मेरी टिप है स्क्रू ड्राइवर की, और एक ये वाला पॉइंट है। गैस ये जो हमारे पास 3 वायर के पीसेस मैंने निकाले हैं, गैस 2 वायर के पीसेस तो मैं यहाँ पे लगा दूंगा, और जो तीसरा होगा वो मैं कोई भी जो ग्राउंड पॉइंट होगा यहाँ पे इस बोर्ड के ऊपर, जगह जगह पे ग्राउंड पॉइंट है वो वहाँ पे मैं लगा दूंगा। गैस सबसे पहले तो ये वाले जो 2 पॉइंट्स हैं इनको मैं फिलअप करता हूँ। सिंपली आपने इसको इस तरह से इंसर्ट करके और यहाँ पे मैं इसको सोल्डर कर दूँगा। तो गैस एक वायर का पीस मैंने यहाँ पे लगा के इसको सोल्डर कर दिया। सिमिलरली
अब जो दूसरा वायर का पीस है वो भी इसी तरह से मैं इधर इसको इंसर्ट करके सोल्डर कर दूंगा। और गैस जहाँ तक इस पीस की बात है, इस पीस ऑफ वायर की बात है, तो आप देख सकते हैं G&D यहाँ पे काफ़ी जगहों के ऊपर बोर्ड के ऊपर लिखा हुआ है गैस। तो कोई भी G&D पॉइंट मतलब जो ग्राउंड पॉइंट है उसको पकड़ के मैं यहाँ पे इसको लगा दूंगा गैस। इसको मैं इस पॉइंट के ऊपर भी लगा सकता हूँ क्योंकि ये भी ग्राउंड ही है। तो चलें गैस, मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ इस पॉइंट के ऊपर जहाँ पे G&D लिखा हुआ है, मतलब कि ग्राउंड पॉइंट। चलें गैस, मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ अब। और सिमिलरली मैं इसको जैसे उनको सोल्डर किया था इसको भी मैं सोल्डर कर देता हूँ। ओके गैस, सो इट्स डन नाउ। गैस अब आपने क्या करना है कि आपके पास इस तरह की एक वायर होनी चाहिए ताकि आपका काम जो है वो नीटली हो सके। वैसे तो आप सिंपल वायर्स के साथ भी कर सकते हैं, बट मैं इसके साथ करूँ ताकि मेरा काम जो है वो ज़रा थोड़ा सा साफ़ सुथरा हो जाए और आप लोगों को भी सही तरह से समझ आ जाए। तो गैस इसके लिए मैं लेट सपोज़ के जो लेफ़्ट मोस्ट इसका पॉइंट है, लेफ़्ट मोस्ट इसकी जो लेग है, वहाँ पे मैं ऑरेंज वायर इंसर्ट कर देता हूँ। ये लीजिए, मैंने यहाँ पे ऑरेंज वायर को इंसर्ट कर दिया। गैस जो येलो वायर है इसको मैंने सेंटर में इंसर्ट कर दिया और इसके बाद जो ग्रीन वाली वायर है उसको मैंने राइट मोस्ट साइड के ऊपर इंसर्ट कर दिया। तो गैस जो हमारी लेफ़्ट मोस्ट वायर थी वो ऑरेंज कलर की थी, तो इट मीन्स के जो लेफ़्ट मोस्ट वायर होती है वो ग्राउंड होती है। और जो ग्राउंड वाली वायर है उसको मैं ग्राउंड के साथ अटैच कर दूंगा इस तरह से। और जो हमारे पास येलो वाली वायर है, मतलब जो कि सेंटर वाली वायर है गाइस, ये आउटपुट होती है, इसको मैं आउटपुट के साथ अटैच कर दूंगा, मतलब जो हमारी एम्पलीफायर की आउटपुट थी जो मैंने आपको बताई थी। और जो इनपुट वाली वायर है उसको मैंने इनपुट के साथ अटैच कर दिया। तो गाइस ये हमारे कनेक्शंस जो हैं कंप्लीट हो चुके हैं और एम्पलीफायर हमारा रेडी टू वर्क है। अब जस्ट मैं जो हीट सिंक है वो रह गया, वो हीट सिंक मैं इनके पीछे लगाऊंगा। अपने जो मेरे इंटीग्रेटेड सर्किट्स हैं उनके पीछे मैं हीट सिंक लगाऊंगा और फिर हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रन करना शुरू हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, अब देख सकते हैं कि ट्रांसफार्मर जो मैंने है अटैच कर दिया है सर्किट के साथ, और अब मैं इसको ऑन करूँगा ट्रांसफार्मर को। तो चलिए मैं इसको ऑन करता हूँ। ओके, सो गैस आपने देखा एलईडी जो है सर्किट के ऊपर ऑन हो चुकी है, तो इट मीन्स के सर्किट वर्क कर रहा है। गैस इसके साथ वूफर और स्पीकर लगाने से पहले एक हमने काम करना है, वो ये है कि मल्टीमीटर पकड़ के हमने इसकी जस्ट जो वोल्टेज है वो कंफर्म कर लेनी है ताकि हमारे पास एक सेफ़ लेवल आ जाए कि हमारे पास जो वोल्टेज है वो बिल्कुल ठीक है। तो गाइस मैं आपको चेक करवा देता हूँ। इसके लिए आपने क्या करना है कि जो TDA 2030A इंटीग्रेटेड सर्किट का थर्ड पिन और जो फिफ्थ पिन है आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोई भी आईसी आप चूज़ कर सकते हैं। और उसकी जो थर्ड पिन है और जो उसकी फिफ्थ पिन है, मतलब कि उसकी थर्ड पिन और फिफ्थ पिन, इनको आपने अटैच करना है क्योंकि जो थर्ड पिन होती है वो नेगेटिव होती है और जो फिफ्थ पिन होती है वो पॉजिटिव वोल्टेज के लिए होती है। तो गैस मैं इसको जस्ट अटैच करके चेक करूँगा कि इसके अंदर हमारे पास वोल्टेज कितनी आ रही है। गैस ये हमारे पास राउंड अबाउट 35 टू 36 वोल्ट्स होने चाहिए। सो गैस लेट्स सी। इसका जो ब्लैक वाला यानी कि जो नेगेटिव प्रॉब है वो मैं थर्ड पिन के ऊपर लगा देता हूँ, बिल्कुल इस तरह से आप देख सकते हैं। और इसकी जो रेड पिन है वो किसी भी आईसी की फिफ्थ पिन के ऊपर लगा सकते हैं। ओके,
इसको मैं आगे कर लेता हूँ क्योंकि ये 20 वोल्ट से ज़्यादा इसलिए मीटर शो नहीं कर रहा था। ओके गाइस, सो अब तो आप देख सकते हैं यू आर गेटिंग 35.8 DC वोल्ट्स, जो कि गाइस बिल्कुल ठीक है। और इसका मतलब ये है कि जो सर्किट है वो बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है और हम इसके साथ सेफली अपने जो सब वूफर है और हमारे जो स्पीकर्स हैं लेफ़्ट और राइट चैनल्स के, उसको हम अटैच कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस जो ऑपरेशनल एम्पलीफायर की आउटपुट है हम वो भी चेक कर लेते हैं। इसकी जो 4th पिन होती है और जो 8th पिन होती है वहाँ पे हमने अटैच करना है अपनी प्रॉप्स को। यहाँ पे हमें मिल रहे हैं गाइस 24 राउंड अबाउट 23 टू 24 वोल्ट्स, 24.3 वोल्ट्स हमें यहाँ पे गाइस मिल रहे हैं, जो कि बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है। तो गाइस इट मीन्स कि हमारा जो सर्किट है वो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट जो है वो काम कर रहा है। तो अब हम बहुत आराम से, बहुत सेफली हम इसके साथ अपने जो स्पीकर्स और वूफर हैं वो अटैच कर सकते हैं। तो गाइस चलिए हम करते हैं। ओके तो फ्रेंड्स, द सर्किट इज़ नाउ वर्किंग। और ये जो आप देख सकते हैं ये दो जो लेफ़्ट और राइट चैनल के ऊपर स्पीकर्स हैं इनको मैंने अटैच कर दिया है। इसके अलावा इस वाली जो सब वूफर आउटपुट है इसके ऊपर मैंने अपने इस पैनासोनिक बेस ट्यूब जो है सुपर बेस यूनिट को मैंने अटैच कर दिया है। ठीक है गाइस, और इस वक्त जो है मैंने इसको ऑडियो सोर्स भी दे दिया है लैपटॉप से। और गाइस मैं अब जो वॉल्यूम कंट्रोल था हमारा, उससे मैं वॉल्यूम कंट्रोल को जो है वो साउंड अप करके आपको दिखाता हूँ। गाइस आप यहाँ पे देख रहे हैं वॉल्यूम कंट्रोल बिल्कुल ठीक वर्क कर रहा है गाइस। इसके अलावा जो बेस हमारा कंट्रोल था उसको भी मैं चेक करने वाला हूँ। इसको मैं फुल कर देता हूँ आपको वूफर की बीट चेक कराने के लिए। गाइस वूफर के साइड पे मैं लेके हूँ कैम को, आप देख सकते हैं। तो गाइस आपको आइडिया हो गया होगा कि इसकी जो बेस है कितनी पावरफुल है। और गाइस आप इसको ट्राई कीजिए सर्किट को और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये सर्किट जो है वो वर्क किस तरह से करता है। गाइस आपको मैं गारंटी करता हूँ कि आपका जो ये सिस्टम है अगर आप इसको बनाने में कामयाब हो जाते हैं, जो कि आप बिल्कुल हो जाएंगे इस वीडियो को देख के, तो गाइस ये जो सर्किट है आपको आपके जो रूम की विंडोज़ हैं, आपके जो डोर्स हैं, उनको शेक करके रख देगा गाइस। और शायद आपके नेबर्स भी आपको आके आपकी बेल बजा के आपको कहें कि यार आवाज़ कम करो, बहुत ज़्यादा बेस आ रही है। तो गाइस ये काफ़ी अंडर $5 में, यानी कि काफ़ी सस्ता जो है आपको पड़ेगा ये। और गाइस आई वुड रिकमेंड यू टू कंस्ट्रक्ट इट। और गाइस कोई भी आपको हेल्प की ज़रूरत होगी आप कमेंट करके वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग। गाइस थोड़ा सा मैं आपको इस सर्किट के बारे में आइडिया दे दूं। गाइस इसके अंदर जो सप्लाई आप देंगे, आप देख सकते हैं ये ट्रांसफार्मर है जो कि इसको 6 एम्पेयर्स प्रोवाइड कर रहा है। गाइस मिनिमम आपने इसके साथ 4 एम्पेयर्स की जो सप्लाई है, मतलब जो ट्रांसफार्मर है, वो आपने अटैच करना है ताकि आप मैक्सिमम आउटपुट इस जो सर्किट है इससे ले सकें। गाइस इसकी जो आउटपुट है वो बहुत ही ज़बरदस्त आउटपुट है जो कि इनडोर के लिए बहुत ही बेस्ट है।
और आपके जो मिरर्स हैं, आपके डोर्स हैं, उनको शेक कर देगा ये सर्किट। गैस इस चीज़ की गारंटी है। तो गैस चलिए अब वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखते हैं।